देश भर में जहरीली कफ सिरप पीने से अब तक 24 बच्चों की मौत हो चुकी है। राजस्थान से लेकर मध्य प्रदेश तक कई राज्यों में कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप को बैन कर दिया गया है। अब कफ सिरप बनाने वाली कंपनियों की जांच हो रही है, तो मामले में छिंदवाड़ा पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए पुलिस ने श्रीसन फार्मास्यूटिकल कंपनी के मालिक जी रंगनाथ के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है और साथ ही इनाम भी घोषित कर दिया गया है। हालांकि हैरानी की बात तो यह है कि केंद्र सरकार ने 2 साल पहले ही एक एडवाइजरी जारी करके चेतावनी दी थी कि कफ सिरप जानलेवा हो सकता है, लेकिन राज्य सरकारों ने केंद्र की इस एडवाइजरी पर ध्यान नहीं दिया और डॉक्टर इसको धड़ल्ले से प्रेस्क्राइब करते रहे, जिसे लेकर अब राज्य सरकारों पर सवाल खड़े हो रहे हैं। वहीं सीएम मोहन यादव ने भी माना है कि छिंदवाड़ा घटना प्रशासनिक चूक है।